وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ديني بھائیو میرے اپنے بزرگوں نوجوانوں اور خواتین ملت اسلامیہ تمام قسم کی تعریف و توصیف اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ درود و سلام ہو تمام انبیاء خصوصاً آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہم صلی علی محمد وعلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی علی ابراہیم انک حمید مجید۔ دینی بھائیو، قبل اس کے میں نفس موضوع پر گفتگو کروں، دیکھیے میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہر تقریر سے پہلے کوئی ایسی حدیث یا کوئی ایسا واقعہ ذکر کیا جائے کہ جس سے عمل کی ترغیب ملتی ہے، اس لیے کہ تقریریں لاکھ کی جائیں، پورا کا پورا دن تقریر ہو، پوری کی پوری رات تقریر ہو، اگر ان تقریروں کے ذریعے، ان بیانات کے ذریعے ہمارے دلوں میں عمل کا جذبہ پیدا نہ ہو، شوق اور تڑپ پیدا نہ ہو، تو ساری کوششیں بیکار ہیں۔ ایک بڑا مشہور واقعہ ہے اور کتب احادیث میں، تقریباً ہر احادیث کی کتاب میں یہ واقعہ آپ کو مل جائے گا۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتا پہن کر نماز پڑھا رہے تھے اور صحابہ آپ کے پیچھے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتا پہن کر امامت فرما رہے ہیں اور صحابہ آپ کے پیچھے ہیں۔ اللہ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں اور آ کر اللہ کے نبی کو بتاتے ہیں کہ آپ کے جوتے میں گندگی لگی ہے، آپ نکال دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں جوتے کو نکال کر بازو میں رکھ دی۔ نماز جاری ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرما رہے ہیں، نماز کی حالت میں آپ نے جوتے کو نکال کر بازو میں رکھ دیا۔ صحابہ نے جو ہی دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتا نکال کر بازو میں رکھ دیا، سارے صحابہ نماز کی حالت میں اپنے اپنے جوتے نکال کر بازو میں رکھ دیے۔ انہوں نے انتظار نہیں کیا، اللہ کے نبی نے یہ عمل کیا ہے، آپ اللہ کے نبی ہیں، اللہ نے آپ کو بھیجا ہی اس لیے ہے کہ آپ کی زندگی کو اسوہ قرار دیا گیا، آپ کے ایک ایک نقشے پر اور آپ کے ایک ایک حرکت پر عمل کرنے کا شوق صحابہ کرام کے یہاں آپ دیکھیں کہ نماز کی حالت میں اللہ کے نبی نے جوتا نکال دیا۔ صحابہ نے انتظار بھی نہیں کیا، پوچھنا بھی ضروری نہیں سمجھا، چونکہ اللہ کے نبی ہیں، نبی نے یہ عمل کیا ہے، شوق دیکھیں، تڑپ اور جذبہ دیکھیں کہ سارے صحابہ نے نماز کی حالت میں جوتے کو نکال کر سائڈ میں رکھ دیا۔ میرے بھائیوں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جو بھی باتیں ہوں، چاہے جس انداز میں ہوں، اگر وہ حق ہیں، کتاب و سنت کی باتیں ہیں اور وہ باتیں ہمیں سمجھ میں آ رہی ہیں، تو رب العالمین پوری اخلاص کے ساتھ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں اپنی گفتگو کا آغاز مہمان نوازی سے کرتا ہوں، اور اس لیے بھی کہ ہمارے ملک ہندوستان اور خاص طور سے ہمارے شہر ممبئی میں اس کا کوئی تصور نہیں، اس کا کوئی چلن نہیں۔ ہمارا خاص دوست ہے، عزیز ہے، خاص مہمان ہے، مہینوں نہیں بلکہ کئی سالوں کے بعد آیا ہے،
मुलाकात होती है, होटल में गए, चाय पिला दी और उसे रुखसत कर दी। मेहमान नवाजी ये अल्लाह के नबी की सुन्नत। आपने बयान फरमाया कि ला खैर फी मन ला युज़ीफ, कि उसके अंदर कोई खैर नहीं, कोई भलाई नहीं जो मेहमान नवाजी नहीं करता। और आपने दूसरी रवायत में फरमाया मन काना युक्मिनु बिल्लाहि वल्यौमिल आखिर फलयुक्रिम ज़ैफहु, जो अल्लाह पर ईमान रखता है, यौम आखिरत पर ईमान रखता है, फलयुक्रिम ज़ैफहु, तो उसे चाहिए कि वो अपने मेहमान की मेहमान नवाजी करे। गोया कि ईमान का, अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान का तकाजा ये है कि मेहमान नवाजी की जाए। मेहमान नवाजी के हवाले से एक ऐसा वाकया जो हम सबको हिला देने वाला, एक ऐसा वाकया जो हमें झंझोड़ देने वाला और हमारी ज़िंदगी में तब्दील लाने वाला, मेरे भाइयों आप सुने। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मेहमान आए। अल्लाह के नबी ने मालूम किया घर में कोई सामान नहीं। आप अल्लाह के नबी हैं, खातुमुर रसूल हैं, सैयदुल बशर हैं, आप वरफ़ाना लका ज़िक्र, अल्लाह ताला ने आपके ज़िक्र को बुलंद किया, इतने अजीम इंसान की आप नबी हैं, अल्लाह के महबूब बंदे हैं। मेरे भाइयों तकलीफ़ देखिए, मुसीबत देखिए कि आपके घर में कोई सामान नहीं, एक नहीं चारों बीवियों के यहाँ देखा कोई सामान नहीं, लेकिन चूँकि आपका मेहमान है, आपने कहा मैं युज़ीफ़ु हाज़िहिल लैला, कौन है जो मेरे इस मेहमान की मेहमान नवाजी करेगा, मेरा ये मेहमान, मेरे घर में कोई सामान नहीं है, कौन है जो मेहमान नवाजी करेगा। एक अंसारी खड़े हुए अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं घर ले जाता हूँ, मैं मेहमान नवाजी करूँ। अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने साथ अपने घर ले जाते हैं और उम्मे सुलेम से कहते हैं कि घर में कोई सामान हो तो ले आओ। और आज हमारे यहाँ अगर कोई मेहमान लेकर घर पहुँच जाए, औरतें भड़क उठती हैं कि अरे घर तक लाने की क्या ज़रूरत थी, घर तक लाने की क्या ज़रूरत थी, कौन बनाएगा, कौन मेहनत करेगा, अरे कम से कम पहले खबर कर दिया होता, बता दिया होता, घर तक लाने की क्या ज़रूरत थी। मेरे भाइयों आप तकवा देखिए, ईमान देखिए और अल्लाह के नबी की सुन्नत पर अमल करने का जज्बा देखिए। घर ले गए और वो खातून भी, सुभान अल्लाह, वो खातून भी, आप देखिए सुन्नत पर अमल करने का जज्बा, तलाश करना शुरू कर दिया। कहती हैं वल्लाही मा इंदी इल्ला कुर्त सिरिया, अल्लाह की कसम घर में कोई सामान नहीं है कि सिवाय इतने कि बच्चे खा सकते हैं, हमारे और आपके खाने के लिए भी कोई सामान नहीं, वल्लाही मा इंदी इल्ला कुर्त सिरिया, कि अल्लाह की कसम घर में सिर्फ इतना सामान है कि बच्चे खा सकते हैं। सुन्नत पर अमल करने का शौक देखिए, कहा कि बच्चों को बहला फुसला कर सुला दीजिए और मेहमान के लिए खाना ले जाइए। वो अल्लाह की बंदी, वो अल्लाह से मोहब्बत करने वाली, शोहर की फरमा बरदार, बच्चों को बहला फुसा कर सुला देती है और खाना लाकर सामने पेश कर देती है। लेकिन अरबों के यहाँ ये दस्तूर था और ये तरीका भी है कि मेहमान के साथ मेज़बान भी बैठता है। कहा तुम ऐसा करना, जब खाना पेश करना तो बत्ती गुल कर देना, साथ में मैं भी बैठ जाऊंगा, हाथ चलते रहेगा, उन्हें यह एहसास होगा कि शायद साथ में मैं भी खा रहा हूं। फरमाबरदार बीवी ने ऐसे किया कि बत्ती को गुल कर दिया, साथ में बैठ गए और इस तरह उन्होंने मेहमान नवाजी की। सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जब ये हाजिर हुए, ये मसला पेश आया, आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आसमान से आयत नाजिल फरमाई, वयुक्सिरूना अला अन्फुसिहिम वलौ कान बिहिम खसास, उनके शान में यह आयत नाजिल हुई कि कुछ अल्लाह के बंदे ऐसे भी होते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले और नबी की सुन्नतों पर अमल करने वाले, कुछ अल्लाह के बंदे ऐसे भी होते हैं जो अपने आप पर दूसरों को तरजीह देते हैं। मेरे भाइयों अल्लाह के नबी की ये सुन्नत, आपकी ये तालीम और आपकी ये हदीस, ये किसके लिए, इस पर कौन अमल करेगा, आसमान से फरिश्ते आएंगे, आखिर ये किसके लिए है, ये नबी की ये तालीम, आपकी ये हदीस और आपकी ये सुन्नत, आखिर इसे कौन जिंदा करेगा, कौन इस पर अमल करेगा। मेरे भाइयों मेहमान की मेहमान नवाजी ये बड़े शर्फ की बात है, ये बड़े फजीलत की बात है। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला खैर फी मन ला युज़ीफ, कि उसके अंदर कोई खैर व खूबी नहीं, कोई भलाई नहीं जो
जो मेहमान नवाजी नहीं करता है, इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम ये अज़्म करें, ये इरादा करें कि हम इस नीयत के साथ, इस इरादे के साथ उठेंगे कि अल्लाह के नबी की सुन्नत को ज़िंदा करेंगे, अल्लाह के इस नबी की सुन्नत पर अमल करेंगे। हम मुसलमान अल्लाह से मोहब्बत करने वाले, नबी से मोहब्बत करने वाले और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के शहदाई और अमल करने वाले, हम और आप अल्लाह के इस नबी की सुन्नत को ताज़ा नहीं करेंगे, ज़िंदा नहीं करेंगे, फिर कौन करेगा मेरे भाई। तो इसके बड़े फ़ायदे हैं, बड़े फ़वाइद हैं। ज़रूरत इस बात की है कि सुन्नत पर अमल किया जाए, इसको ज़िंदा किया जाए। और आगे बढ़ें, देखिए घर और समाज ये मर्द और औरत ये दोनों से आबाद है और इसकी तरक्की, इसकी कामयाबी और नाकामी ये दोनों पर मुनहसर है, दोनों पर मुनहसर है। लेकिन आप देखें आम तौर पर तो खातून इस मसले में बड़ी कमज़ोर वाकई हुई, और इसलिए भी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से आपने बयान फरमाया कि औरत ये टेढ़ी पिसली से पैदा की गई। अगर आप इसे मुकम्मल सीधा करने की कोशिश करेंगे, आप तोड़ डालेंगे, तो उसकी फितरत में कजी है। आप देखें आम तौर पर घर में इख्तलाफ, झगड़ा ये औरतों की वजह से होता है। भाई भाई के दरमियान इख्तलाफ का सबब ये औरत होती है, बाप बेटे के दरमियान इख्तलाफ और झगड़े का सबब यह औरत होती है, घर में बंटवारा इसका सबब यह औरत होती है। मामूली मामूली बात पर बच्चों के लिए झगड़े, खाने के लिए झगड़े, कपड़े के लिए झगड़े, सोने के लिए झगड़े, घर का अक्सर इख्तलाफ आप देखेंगे घर में आम तौर पर जो झगड़े होते हैं इसके पीछे कहीं ना कहीं औरत का हाथ होता है। अगर एक खातून, समझदार खातून, अगर एक खातून अपनी जिम्मेदारियों को समझती है, अगर एक खातून सब्र करने वाली है, अगर एक खातून सही मानों में अल्लाह से मोहब्बत करने वाली है, शौहर की फरमा बरदार है और सही मानों में अपनी जिम्मेदारियों को समझ कर ज़िंदगी गुजारती है, घर को चलाती है, तो वो घर पुरसकून हो जाता, खुशगवार हो जाता। एक वाकया मैं आपके सामने रखूँ, उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वाकया हमने बारहा सुना होगा, लेकिन तज़कीर के लिए, नसीहत के लिए आप देखें कितना बड़ा पैगाम हमारे लिए मौजूद। उम्मे सुलेम रज़ी अल्लाह तआला ने, उनके शोहर अबू तलहा वो बाहर गए हुए हैं और बच्चे की तबीयत ख़राब हुई, वो बाहर गए हुए हैं, बाहर से वापस आने से पहले ही उनके बच्चे का इंतकाल हो जाता है। शोहर सफ़र पे गए हुए हैं और बच्चे का इंतकाल हो गया, लेकिन वो अल्लाह की बंदी, वो अल्लाह से मोहब्बत करने वाली सब्र देखिए, समझदारी देखिए और उसके अंदर आप तकवा देखिए, कहती है कि वो घर आएंगे, कोई उन्हें खबर नहीं देगा, मैं उनसे बात करूंगी। जब वो शाम को घर आते हैं, हशाश बशाश उनका इस्तकबाल करते हैं। आप सोचें, आप फील करें कि हमारे यहाँ अगर घर में बच्चे का जनाजा हो तो एक खातून की क्या हालत होगी, एक खातून की क्या कैफियत होगी। घर में बच्चे का जनाजा है, आंखों के सामने रखा हुआ है, सब्र देखिए, फरमा बरदारी देखिए और समझदारी देखिए। कहा कि कोई उन्हें खबर नहीं देगा, इत्तला नहीं देगा, बाहर गए हुए हैं, ना जाने कैसे लोगों से सामना हुआ होगा, कितने लोग उन्हें नाराज़ किए होंगे, कितने लोगों ने तकलीफें दी होंगी, उन्हें कोई खबर नहीं करेगा, मैं बात करूंगी। वो घर आती हैं, हशाश बशाश उनका इस्तकबाल करती हैं, पानी पेश करती हैं, उनका इस्तकबाल करती हैं, वो सवाल करते हैं कि मेरा बच्चा कैसे है, मेरे बच्चे की तबीयत कैसी है। वो कहती हैं हुआ अस्कना मकान, हुआ अस्कना मकान, वो पहले से ज़्यादा पुरसकून है। वो हकीकत है, बच्चा बीमार था, मर गया, कोई परेशानी नहीं, कोई तकलीफ नहीं। जवाब देखिए हकीमाना, हुआ अस्कना मकान, वो पहले से ज़्यादा पुरसकून अंदाज में इस्तकबाल करती हैं, घर में लेती हैं। हदीस के अल्फाज हैं, सही बुखारी की रवायत है, फ़करबत इलैहिल अशा, उन्होंने शाम का खाना पेश किया, फतअशा, उन्होंने खाना खाया, फतज़ैनत, उन्होंने जीनत इख्तियार की, पहले जैसा बनाव और सिंगार किया, यहाँ तक कि उन्होंने हक़ जौज़ियत अदा की, हक़ बिस्तर अदा किया। उसके बाद जब वो पुरसकून हो जाते हैं, इस्तकबाल कर लेती हैं, खाना पेश कर देती हैं, और जब वो हक़ जौज़ियत अदा कर लेते हैं,
देखती हैं कि पूरे पुरसकून अंदाज में हैं, अच्छे मूड में हैं, तो वो कहती हैं मेरे सरताज ज़रा ये बताओ कि आपके पास अगर कोई अमानत रखता है और फिर वो मुतालबा कर ले, मांग ले, तो क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा, ये पूछने की बात है, उसे वापस कर देना चाहिए। अगर किसी की अमानत है, वो मांग रहा है, तो उसे वापस कर देना चाहिए। उन्होंने कहा कि अल्लाह ने तुम्हें जो अमानत दे रखी थी, अल्लाह की जो अमानत नेमत तुम्हारे पास थी, अल्लाह ने वापस बुला लिया, ले लिया। आप अंदाज देखिए, आप सब्र देखिए, आप बर्दाश्त और तहम्मुल का जज्बा देखिए, आप समझदारी देखिए। हकीकत ये है मेरे भाइयों, आज एक खातून अगर वो समझदार होती है, समझदारी का मुजाहरा करती है, सब्र का मुजाहरा करती है और समझकर एक दूसरे के हकूक़ को अदा करती है, शोहर की फरमा बरदार होती है, घर को अपना घर समझती है, अपना घर समझकर वो ज़िंदगी गुजारती है, घर के मामूलात को आगे बढ़ाती है, तो वो घर जन्नत निशा बन जाता है, पुरसकून हो जाता है, खुशगवार हो जाता है। ये औरत की कजी की वजह से, उसकी नासमझदारी की वजह से, उसकी बेसब्री की वजह से, उसकी बेइत्मीनानी की वजह से आज हमारे घर में अक्सर फसाद होता है, अक्सर इख्तलाफ होता है, बंटवारा हो जाता है, यहाँ तक कि भाइयों में झगड़े हो जाते हैं, बाप बेटे में इख्तलाफ हो जाता है। ये पैगाम हमारी माओ और बहनों के लिए है, इसके अंदर दर्द हमारी माओ और बहनों के लिए है। आज उम्मे सुलेम जैसा जज्बा पैदा करने की ज़रूरत है, हमारी माओ और बहनों को उम्मे सुलेम जैसा किरदार पैदा करने की ज़रूरत है। इसी तरीके से और आगे बढ़ें, हम एहसास ज़िम्मेदारी और ख़िदमत खल्क की बात करते हैं। अल्लाह ताला ने हम मुसलमानों को पैदा किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपने बयान फरमाया, खैरुन नास मन यनफ़ऊहुम लिन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों के लिए नफ़ा बख्श, बेहतरीन इंसान वो है, लोगों में बेहतर इंसान वो है कि उसकी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचता, नफ़ा बख्श हो हर तरह के लोगों के लिए, उसका दिल कुशादा हो, उसका हाथ खुला हो, उसका ज़र्फ़ ऐसा हो, दिल ऐसा हो और वो इंसान ऐसा हो कि उसकी ज़ात से खैर का सोता फूटता हो, बेहतरीन बेहतरीन इंसान। एक वाकया मैं आपके सामने रखूँ, उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ये वाकया है, वो रात में पहरा दे रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं, एक घर से आवाज़ आती है, वैलुल लिल उमर, उमर तबाह हो जाए, हलाक हो जाए, बर्बाद हो जाए। आवाज़ कानों से टकराती है कि वैलुल लिल उमर, उमर हलाक हो जाए, बात क्या है। दरवाज़ा खटखटाते हैं, क्या देखते हैं कि एक बूढ़ी खातून परेशान है, बच्चे भूख की वजह से परेशान होकर सो गए। हजरत उमर ने कहा, या उम्मा, ऐ मेरी माँ, ज़रा ये बताओ उमर क्यों हलाक हो जाए। कहा कि उमर क्यों ना हलाक हो, वो अमीर बनता फिरता है, खलीफा बनता फिरता है और हम यहाँ परेशान हैं, बच्चे भूख की वजह से सो गए हैं। हजरत उमर ने कहा, या उमा, वमल लदी जुगली उमर, कि उमर को कैसे पता कि तुम भूखी हो, उमर को कैसे पता कि तुम्हारे घर में परेशानी है, बच्चे भूख की वजह से सो रहे हैं। खातून ने कहा, वल्लाह यली अमरना वयगफुल वन्ना, अल्लाह अल्लाह ये कितनी बड़ी बात है, वल्लाही अली अमरना, कि उमर हमारा वली हो, खलीफा हो, वयगफुल वन्ना, वो हमसे गाफिल हो, वो हमारा खलीफा हो, अमीर हो और वो हमसे गाफिल हो, ये कैसे हो सकता है कि वो खलीफा हो, रियाया की कोई खबर ना हो, उसकी रियाया कैसी भी हो, परेशान हो, मजबूर हो, उसे कोई खबर ना हो, वयगफुल वन्ना, वो हमसे गाफिल हो। हजरत उमर की चीखें निकल गई, वो भागे आए, रात की तारीकी में बैतुल माल को खोला और एक बोरिया लिया, खाने के सामान को उसमें डाला, रख दिया और ग़ुलाम से कहा, मेरी पीठ पे लाद दो। ग़ुलाम ने कहा, खलीफा अमीरुल मोमिनीन, इस काम के लिए मैं हूँ, मैं लेके चलता हूँ। कहा, ज़रा ये बताओ कि आज ये बोझ उठा सकते हो, लेकिन कल क़यामत के दिन भी ये बोझ उठाने के लिए तैयार हो। जज्बा देखिए खिदमत का, एहसास ज़िम्मेदारी देखिए, रियाया की खिदमत का शौक देखिए, खलीफा हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, अपने पीठ पर बोरिया लादते हैं और रात की तारीकी में उस खातून के यहाँ जाते हैं और उसके साथ बैठकर खाना बनाते हैं, खाना तैयार करते हैं,
काफ़ी रात हो गई। ग़ुलाम ने कहा कि काफ़ी रात हो गई, खलीफा अमीरुल मोमिनीन घर चलते हैं। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि उमर की इन आँखों ने इन्हें रोता देखा है, बिलबिलाते देखा है, जब तक ये खुश नहीं हो जाते, इनकी आँखों में खुशी नहीं देख लेता, ये उमर वापस नहीं जाएगा। ये जज्बा है खिदमत का, ये शौक़ है खिदमत का मेरे भाइयों। एक मरतबा रात को वो पहरा दे रहे थे, क्या देखते हैं कि एक इंसान परेशान है, यहाँ से वहाँ चक्कर लगा रहा, परेशान है। कहा क्या बात है भाई? कहा हम मुसाफिर हैं, सफ़र में हैं, हमारे साथ हमारी जौजा भी हैं, बीवी भी हैं, उनकी तबीयत ख़राब है और शायद अल्लाह ताला खुशखबरी देना चाहते हैं, वो अमल से हैं, अल्लाह ताला शायद खुशखबरी देना चाहते और हम खलीफा से मिलना चाहते। हज़रत उमर ने कहा कि ज़रा ठहरो, मैं अभी आया। वो घर गए और खातून अव्वल हज़रत उम्मे कुलसूम को जगाया और कहा उठो, अलखैरु कद साकहल्लाहु इलैक, कि नेकी खुद चल कर हमारे पास आई है। अलखैरु कद साकहल्लाहु इलैक, कि अरे नेकी खैर ये खुद हमारे पास चल कर आई है, उठ जाओ। कहा बात क्या है? हदीस के अल्फाज हैं, फकामत, वो खड़ी हो गई, व तबस्समत, मुस्कुराई, व तवज्जअत, और उन्होंने वजू किया। कहा बात क्या है, खिदमत क्या है, बताओ तो सही। कहा चलो मेरे साथ चलो। लेकर गए, कहा उस खेमे में जाओ, खातून हमल से हैं, कोई एक्सपीरियंस नहीं, कोई तजर्बा नहीं, लेकिन खिदमत का शौक देखिए, जज्बा देखिए। उन्हें अंदर भेज दिया और ख़ुद लकड़ियां जमा करने लगे और लकड़ियां जमा कर करके खाना बनाने में लग गए। वहां से खुशखबरी आती है कि अल्लाह ताला ने उन्हें औलाद से नवाजा, अल्लाह ताला ने औलाद से नवाजा। खाने को देते हैं, कहते हैं जाओ अपनी बीवी के साथ उन्हें खाना खिलाओ, और फिर अपनी बीवी के साथ वो घर आ जाते हैं और दोनों सजदे में गिर जाते हैं कि अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा एहसान है कि तेरी तौफीक से आज हमने ये ज़िम्मेदारी अदा की, अल्लाह तेरा एहसान है कि तेरी तौफीक से आज हमने ये खिदमत की। और वहाँ वो मियाँ बीवी दोनों सजदे में गिरते हैं, कहते हैं अल्लाह अल्लाह तेरे ये नेक बंदे, ये आम इंसान, ये नेक, ये ऐसे अल्लाह वाले, ये नेक बंदे, खलीफा का क्या आलम होगा, खलीफा कैसा होगा, उन्हें पता भी नहीं कि ये खलीफा मेरे भाई। ये खिदमत का शौक, ये जज्बा देखिए, ये तड़प देखिए। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पेवंद लगे कपड़ों में, मेरे भाइयों ऐसी हुकूमत करते हैं, इस्लाम और मुसलमानों की ऐसी खिदमत करते हैं कि मुसलमान तो मुसलमान गैर भी मिसाल देते हैं। रोम कैसर और किसरा के बादशाह तड़प उठते, लरस उठते उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नाम सुनकर, उनकी हैबत, रोग दबदबा, जाहो जलाल को सुनकर। और कैसर और किसरा के बादशाह का ये अल्फाज मिलता है कि ज़रा मालूम तो करो ये उमर है कौन, इन्नहु कद अकला कबीदी, कि उसके गैज़ो गज़ब ने, उसके जाहो जलाल ने मेरे कलेजी को खा लिया। खिदमत का ये शौक, लोगों की मदद का ये जज्बा, इंसानियत और इंसानियत नवाजी का ये आप शौक देखिए, ये जज्बा देखिए मेरे भाइयों। अल्लाह के नबी की हमने बयान फरमाया कि खैर उन्नास मैं अनफाहूँ लन्नास, बेहतरीन इंसान वो है जो लोगों के लिए नफा बख्श हो, बेहतरीन इंसान वो है कि उसकी ज़ात से, उसकी अपनी ज़िंदगी से, उसके अपने किरदार से लोग मुतमईन हों, लोगों को सुकून मिले। आप सोचें एक मुसलमान कितना बड़ा शर फसाद का ज़रिया बना हुआ, मुसलमान है, अल्लाह से मोहब्बत करने वाला, नबी से मोहब्बत करने वाला, पूरा घराना मुसलमान है मेरे भाइयों, लेकिन उसका पड़ोसी उसके शर से महफूज नहीं। मुसलमान है, कलमा गो है, लेकिन उसके अपने रिश्तेदार उसके शर व फसाद से महफूज नहीं। कैसे मुसलमान, कैसे अल्लाह वाले मेरे भाइयों, कैसे अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं, कैसे अल्लाह वाले हैं कि हमारा पड़ोसी हमारे शर से महफूज ना हो, हमारे अपने रिश्तेदार हमारे शर से महफूज ना हो, आम इंसान हमारे शर से महफूज ना हो, ये कैसे मुसलमान हैं मेरे भाइयों।
एक मुसलमान जो होता, जो हकीकत में मुसलमान होता, अल्लाह से मोहब्बत करने वाला होता, नबी से मोहब्बत करने वाला होता, उसकी ज़िंदगी और वो अपने आप में अंजुमन होता है, उसकी ज़ात से, उसके किरदार से, उसके आमाल से और उसके खुद अपने वजूद से लोगों को फ़ायदा पहुँचता है। जहाँ मुसलमान होता है वहाँ लोग इत्मीनान की ज़िंदगी गुजारते हैं। जिस मुआशरे में मुसलमान हो, मुसलमानों की आबादी हो, मुसलमानों का अपना घराना हो, वहाँ पर गैर भी सुकून महसूस करना चाहिए। और यहाँ सूरत हाल ये है कि अपना पड़ोसी भी महफूज नहीं है, अपने रिश्तेदार भी महफूज नहीं है। ये हम इतना दुनिया परस्त हो गए हैं, दुनिया के पीछे भागना, दुनिया को हासिल करना और दुनिया में फ़क्र व मुबाहात, और दुनिया को हमने सब कुछ समझ लिया है। दुनिया में फ़क्र व मुबाहात, एक दूसरे से आगे बढ़ना और तकब्बुर और गुरूर व घमंड, ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है। इंसानियत हमारे दिल से निकल गई। इंसानियत, खैरख्वाही, शराफत और लोगों की खिदमत का जज्बा, ये हमारी ज़िंदगी से निकल गया, ये रुखसत हो गया। नहीं मेरे भाइयों, एक मुसलमान ऐसा नहीं हो सकता, एक मुसलमान की ज़ात ऐसी नहीं हो सकती है। एक मुसलमान का वजूद ये लोगों के लिए खैर भलाई का ज़रिया होता है। एक मुसलमान जहाँ भी हो, मुसलमानों का वजूद ये लोगों के लिए खैर भलाई और लोगों के फ़ायदे पहुँचाने का सबब और ज़रिया होता है। दुआ है रब्बुल आलमीन तो हमको सही मानों में मुसलमान बना। रब्बुल आलमीन तमाम लोगों की खिदमत और तमाम लोगों की खैरखाही के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन हम गुनहगार हैं, खताकार हैं, पर तेरे बंदे हैं तो हमारी मगफिरत फरमा। रब्बुल आलमीन हमें लोगों की खिदमत और लोगों पर एहसान करने की तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन जब तक जिंदा रहें तब तक इस्लाम पर रहें, और जब हमारी मौत हो तो ईमान की हालत में हो। आमीन वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دینی بھائیو، ایک اعلان، ایک اپیل آپ لوگوں کی خدمت میں ہے۔ اعلان یہ ہے کہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس کورونا مہاماری کی وجہ سے کئی مہینوں تک مسلسل مسجدیں بند رہی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، مسجد میں خادم ہیں، امام ہیں، مؤذن ہیں، ان کی ضرورتوں کا خیال رکھنا یہ تمام مسلیوں کی، ذمہ داروں کی ذمہ داری ہے۔ کتنے مہینوں سے یہ مسجد بند تھی، اور اللہ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ نے دوبارہ موقع دیا ہے اور ہم لوگ یہاں جمع ہیں اللہ کی عبادت کے لیے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اس ذمہ داری کو محسوس کریں، آپ سمجھیں کہ جو خلا تھا یا ہوا اس کو ہم پر کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے، آپ کی یہ تعلیم ہے کہ مسلمان جہاں بھی جائیں، جس طرح وہ اپنے لیے گھر بناتے ہیں، اللہ کی عبادت کے لیے بھی ان کو گھر بنانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور اس گھر کو آباد کرنا، اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا، یہ کسی صدر یا سیکریٹری کی نہیں، یہ سارے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ جس سے جتنا ہو سکے اس کو حصہ لینا ہے، وہ تعاون پیش کرنا ہے، اور یہ کوئی دکھانے کی چیز نہیں ہے۔ ہر انسان اپنے طور پر وہ بہتر جانتا ہے کہ اس کی پوزیشن کیسی ہے۔ ہر انسان کو کچھ نہ کچھ ضرور خرچ کرنا چاہیے۔ یہ عام طور پہ قرآن میں جہاں بھی صدقے اور زکوٰۃ کی بات ہے، یہ فرض نہیں، یہ نفل صدقے کی بات ہے میرے بھائی۔ ہمارا یہ معمول ہونا چاہیے کہ ہر جمعہ میں کچھ نہ کچھ ضرور دینے کی کوشش کریں۔ آپ سوچیں، اتنے سارے مسلمان، اگر ہر جمعہ کو 50 یا 100 روپے اگر ہم معمول بنا لیں کہ ہر جمعہ کو انشاءاللہ اللہ کے لیے اور اللہ کے اس گھر کے لیے ہم 100 روپے دینے کی کوشش کریں، کتنی بڑی رقم ہو سکتی ہے؟ آپ سوچیں، اتنی بڑی رقم ہو سکتی ہے کہ وہ اتنی بڑی رقم ایک انسان کے لیے اکیلے دینا بہت مشکل ہوگا، لیکن سارے لوگ اگر تھوڑا تھوڑا دیتے ہیں تو ایک بڑی رقم ہو جاتی ہے۔ اور اگر ہم آج کی زندگی میں، آج کے حساب سے اگر ہفتے میں 100 روپیہ دیں، یہ کون سی بہت بڑی بات ہے؟ روز نہیں، ہفتے میں ایک مرتبہ
अगर हम 100 रुपया मामूल बना लें, ये कौन सी एक दिन में 2500 रुपया खा जाएगा? फजूल खर्ची, कपड़े लिए, खाने के लिए आपसे कितना खर्चा करते मेरे भाई? ये हमारी जिम्मेदारी है कि अल्लाह ने जो दिया है अल्लाह के घर के लिए कुछ ना कुछ खर्चा करने की कोशिश करें, और ख्वातीन को भी ये काम करने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ तसव्वुर ये है कि हमारे शोहर खर्च करते हैं, हमारे घर के बुज़ुर्ग खर्च करते हैं, शोहर नमाज़ पढ़ते हैं तो क्या औरत के लिए काफ़ी? औरत को पढ़ने की ज़रूरत नहीं। ये सदका, ये खैरात, ये ताउन, ये खुद एक इबादत है। ऐसा नहीं कि शोहर कर लिए या घर का कोई बुज़ुर्ग कर लिया तो काफ़ी है। ख़वातीन को भी अपने खर्च मिलते हैं, अपने पर्सनल खर्च में से उन्हें भी कुछ ज़रूर खर्च करना चाहिए अल्लाह के रास्ते में। अल्लाह से दुआ है कि रब्बुल आलमीन अल्लाह के राह में और अल्लाह के घर को आबाद करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ताउन पेश करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। इन अल्लाह यामुरु बिल अदल वल इहसान।